हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ एक अनबॉक्सिंग और रिव्यू का वीडियो। ये जो पैकेज है ये अमेज़ॉन से है और इसमें एक सिल्क एम्ब्रॉयडरी साड़ी है। तो चलिए देखते हैं ये कैसा है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये बहुत ही बड़ा वाला पैकेज है। इतना बड़ा पैकेज में मुझे मिला है। चलिए देख लेते हैं अंदर कैसा है। जो साड़ी मैंने ऑर्डर की थी वही आया है या कुछ और आया है। ये देखिए इसका आया था साड़ी। चलिए इसे खोल के देखते हैं। कलर जैसा मैंने ऑर्डर किया था वैसे ही मुझे मिला है। देखिए इसमें ये मिरर वर्क किया हुआ है। और ऐसे मोतियों का भी काम है। इस साड़ी का जो ओरिजिनल इमेज है और प्राइस वो मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दे दूँगी, आप लोग वहाँ से देख लेना। ये इसका ब्लाउज पीस है। और इस साड़ी का पीछे की तरफ ऐसा है। ये देखिए इस साड़ी इस तरह का है। ये एक पार्टी वेयर साड़ी है। आप इसे किसी भी फंक्शन पे पहन के जा सकते हो। कोई भी शादी हो, फंक्शन हो या पार्टी हो, आप इसमें पहन सकते हो। इस साड़ी का और भी कुछ 2-3 कलर ऑप्शंस है, आप उसमें भी ले सकते हो। मैं वो भी स्क्रीन पे दे दूँगी। और इस साड़ी का जो लिंक है वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगी, आप लोग वहाँ से इसे चेक कर सकते हो। ये इसका पल्लू का साइड है। ये देखिए यहाँ पे ये जो मोती का वर्क है और ये जो मिरर है ये बहुत अच्छा से लगा हुआ नहीं है। ये वॉश करने के बाद शायद उठ भी जा सकता है, पता नहीं। बाकी तो ये अच्छा ही है। और यहाँ कुछ स्टोन लगा हुआ है। साड़ी तो बहुत अच्छा ही है। और कलर भी मैंने जो कलर ऑर्डर किया था वही मिला है। और इसका डिलीवरी जो है मुझे 6 दिन लग गया इसका डिलीवर होने में। आप लोग कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हो कि आप लोगों को ये साड़ी कैसा लगा। और अगर आप लोग ये साड़ी ख़रीदना चाहते हैं तो मैं कहूँगी आप लोग ज़रूर ख़रीद सकते हैं। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। इसका जो सिल्क कपड़े का जो क्वालिटी है वो भी अच्छा है। तो साड़ी मुझे अच्छा ही लगा। कोई कंप्लेन नहीं है इसके साथ।
थैंक यू। दोस्तों आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।